आजकल देसी घी के नाम पर आप लोगों को डालडा और केमिकल खिलाया जा रहा है, लेकिन आज आपको दिखाने वाला हूँ प्योर देसी घी कैसे बनती है। तो घी बनाने के लिए सबसे पहले गाय का दूध निकाला जाता है और इसे कंटेनर में भर के फैक्ट्री में लाया जाता है और अब इस दूध को इस बड़े से कंटेनर में छान कर निकल लिया जाता है और अब इस दूध को गर्म करके बाहर निकाल लिया जाता है और दही जमने के लिए रख दिया जाता है। और जब ये दूध दही बन जाती है फिर इसे दूसरे मशीन में डालकर इससे मक्खन निकाला जाएगा। अब हमारा मक्खन बन चुका है तो इसे बाहर निकाल लिया जाएगा। लगभग अब हमारा घी बनने ही वाला है, लेकिन तब तक आप लोग इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब इस मक्खन को इस कढ़ाई में डाल दिया जाता है और इसे आधे घंटे तक पकाया जाता है। उसके बाद हमारा घी बनकर तैयार हो जाता है। फिर उसे छन्नी में छान कर बाहर निकाला जाता है। फिर बॉटल में भर के मार्केट में